संरक्षणवादी उन पक्षियों की मदद कर रहे हैं जो कभी विलुप्त हो गए थे, ताकि वे अपनी खोई हुई प्रवास मार्गों को फिर से खोज सकें। वे इन पक्षियों को सुरक्षित स्थानों पर छोड़ते हैं और उन्हें ट्रैकर्स से लैस करते हैं ताकि उनके यात्रा मार्गों को समझा जा सके। इसके अलावा वैज्ञानिक इन पक्षियों के प्राकृतिक आवासों को पुनर्स्थापित करने और खाने पीने की सुविधाओं को सुनिश्चित करने के लिए काम कर रहे हैं। इस प्रक्रिया में संरक्षणवादी स्थानीय समुदायों और संगठनों के साथ मिलकर पक्षियों की सुरक्षा और उनके प्राकृतिक प्रवास मार्गों की बहाली में मदद कर रहे हैं।